कहीं दूर जंगल में टुनटुन चिड़िया अपने परिवार के साथ रहती थी। तो टुनटुन चिड़िया अपने बच्चों के लिए समोसा बनाने लगती है। तो बच्चे बोलते हैं, माँ माँ समोसा रेडी हुआ? तो टुनटुन चिड़िया बोलती है, हाँ बेटा, समोसा बना रही हूँ, तो बन जाएगा तो तुम लोग को दूंगी। तो टुनटुन चिड़िया समोसा बनाने लगती है। तो उसके बच्चों को भूख भी लग रही थी, तो 3 प्लेट में समोसा निकालती है, तो दोनों बच्चों को देती है। तो दोनों बच्चे खाते हैं, वाह माँ, कितना अच्छा समोसा